वन पीस को एनिमेट करने वाले स्टूडियो टोई को फिलहाल काफी हेट मिल रहा है फॉर यूजिंग सेम साउंड इफेक्ट्स इन एवरी सिचुएशन। अभी रिसेंटली इंटरनेट पे गाप वर्सेस किजारू की फाइट वाली क्लिप बहुत ज्यादा सरफेस कर रही है, जिसमें फैंस ने ये पॉइंट आउट किया है कि टोई पिछले 26 सालों से सेम साउंड इफेक्ट्स को यूज कर रहा है। आइस ब्रेक करने का, जाइंट्स के चलने का, सोर्ड क्लैशिंग का, इलेक्ट्रिक इफेक्ट्स का, बैकग्राउंड म्यूजिक, सारे साउंड इफेक्ट सेम है। इवन कुछ फैंस ने तो ये तक नोटिस किया है कि ये साउंड इफेक्ट्स ड्रैगन बॉल में भी यूज हो चुके हैं और इसी वजह से टोई का भी बहुत मजाक बन रहा है। खैर, तुम्हारे इसके ऊपर क्या थॉट्स है मुझे कमेंट्स में जरूर बताना।